नमस्कार दोस्तों, आप सभी को आसान और इफ़ेक्टिव एक्यूप्रेशर सिखाना मेरा मिशन है। मैं अनिल बिलोची आज आपके साथ शेयर कर रहा हूँ खांसी यानी कि कोल्ड एंड कफ का एक्यूप्रेशर ट्रीटमेंट, जो कि बहुत ही असरदार है। सर्दियों का मौसम चल रहा है और सर्दियों में खांसी जुकाम हो जाना आम बात है। एक कहावत है कि रोगों का घर खांसी, झगड़े का घर हंसी। तो इस रोगों के घर खांसी को, जो कि सर्दियों में हो जाती है, एक्यूप्रेशर से किस प्रकार ठीक करेंगे, आइए पहले इसके पॉइंट जान लेते हैं। अंगूठे के नीचे यह जो एरिया है, अंगूठे के नीचे के इस एरिया में फेफड़े यानी कि लंग्स के पॉइंट होते हैं। इन पॉइंट्स को अच्छी तरह से या तो अंगुलियों से दबा लेंगे, मेरे पास ये इंस्ट्रूमेंट है जिसे प्रोब कहते हैं, या आप पेन पेंसिल की सहायता से भी दोनों हाथों में इस एरिया को अच्छी तरह से दबा सकते हैं। जब इस एरिया में ब्लड का सर्कुलेशन बढ़ जाएगा, प्रॉपर हो जाएगा, तो लंग्स में भी ब्लड का सर्कुलेशन बढ़ेगा और खांसी में आराम आएगा। ट्रीटमेंट और करेंगे, लेफ्ट और राइट हैंड दोनों में इंडेक्स फिंगर और मिडिल फिंगर का सेकंड जॉइंट, इन जॉइंट्स को सुजोग रिंग की सहायता से अच्छी तरह से मसाज करके एक्टिवेट कर लेंगे। अब देखिए, मैं आपको मिडिल फिंगर पर भी ये मसाज करके दिखाता हूँ। इस प्रकार से मिडिल जॉइंट में अच्छी तरह से मसाज कर लेंगे। यदि आपके पास सुजोग रिंग नहीं है तो भी चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं है। इस प्रकार से अंगुलियों से अच्छी तरह दबा करके और इंडेक्स फिंगर यानी कि तर्जनी और मिडिल फिंगर यानी कि मध्यमा के सेकंड पॉइंट पर भली भांति मसाज करके यहाँ ब्लड सर्कुलेशन को इम्प्रूव कर देंगे। और रात को सोते समय एक काम करेंगे जिसके लिए आपको आवश्यकता होगी पेपर टेप की और लहसुन की। पेपर टेप बड़ी आसानी से किसी भी मेडिकल स्टोर पर मिल जाएगा, और लहसुन यानी कि गार्लिक, यह तो आपकी किचन में उपलब्ध रहता ही है। इनका उपयोग किस प्रकार करना है आइए मैं बताता हूँ। इस पेपर टेप को काट करके इस पेपर टेप के टुकड़े पर इस प्रकार लहसुन यानी कि गार्लिक की 2 कलियां छील कर लगा लेनी है, और इन कलियों को इंडेक्स फिंगर और मिडिल फिंगर पर, जो मिडिल जॉइंट बताया है मैंने, उस पर इस प्रकार से रख करके और चिपका कर रात को सो जाएंगे। यह मैंने आपको ट्रीटमेंट इंडेक्स फिंगर पर करके दिखाया। यही ट्रीटमेंट मैं आपको मिडिल फिंगर पे भी करके दिखाता हूँ। मिडिल फिंगर का भी वही जॉइंट है, मिडिल जॉइंट, उस पर इस प्रकार लहसुन की पेपर टेप को चिपका करके रात को सो जाना है। सुबह उठ करके लहसुन को यानी कि गार्लिक को और पेपर टेप को फेंक देंगे। अगले दिन रात को सोते समय पेपर टेप और लहसुन की कलियां दोनों नहीं होंगी। एक दिन यह ट्रीटमेंट लेफ्ट हैंड में करें, अगले दिन राइट हैंड में करें। आप निश्चित मानिए कि इस ट्रीटमेंट को 3-4 दिन करने से ही खांसी में बहुत मिरेकुलस, आश्चर्यजनक रिलीफ देखने को मिलता है। आप मेरी वीडियोस को प्यार दे रहे हैं, देख रहे हैं, इसके लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।